आज आम्ही जळगाव शहरातील व जिल्ह्यातील कारण की आज चिनावला राहावेरून नशराबादची काही मंडळी या ठिकाणी उपस्थित आहेत आम्ही सर्वांनी माननीय अप्पर जिल्हाधिकारी पिनाटे साहेबांच्या माध्यमाने माननीय पंतप्रधान राष्ट्रपती व युन आयला एक निवेदन दिलेलं आहे की बांगलादेशमध्ये जो अल्पसंख्याकांवर व अल्पसंख्याकांच्या प्रार्थनास्थळावर हल्ले होत आहे ते त्वरित थांबवावे व त्या हल्ल्याचा व त्या याचा आम्ही जळगाव शहरच्या मुस्लिम समाजातर्फे तीव्र निषेध करीत आहोत त्याचसोबत आम्ही भारत सरकारला सुद्धा विनंती करीत आहोत की आमचे जे अल्पसंख्याक बांधव बांगलादेशमधून ज्या भारतात येऊ इच्छितात जे आज बॉर्डरवर उभे आहेत त्यांना आपण नुकताच जो सी एचा कायदा पास केलेला आहे त्याच्या अंतर्गत त्यांना नागरिकत्व देऊन ज्या आपल्या भारतात त्यांना घेऊन यावे अन्यथा त्यांना शरणार्थी म्हणून तरी द्यावे कारण की बॉर्डरमध्ये भर पावसात कर, कर, हो ते उभे असतानाचे छायाचित्र आम्हाला आमचे मन हिलावत आहे तरी आमची भारत सरकारला विनंती आहे की त्यांनी त्यांना त्वरित द्यावे आणि आम्ही यू एन एला या माध्यमाने ईमेल करीत आहोत की त्यांनी यावर लक्ष देऊन मानवतेच्या दृष्टिकोनातून त्वरित त्याच्यावर दखल घ्यावी आणि तेथे होणारे हल्ले त्यांनी त्वरित थांबवावे धन्यवाद जळगाव जिल्ह्याचे सभी सामाजिक संस्था और राजकीय के प्रमुख ने माननीय जिल्हाधिकारी साहेबी के मार्फत माननीय भारत सरकार राष्ट्रपति माननीय पंत प्रधान और संयुक्त राष्ट्र संघ को एक निवेदन दिया है हाल ही में बांग्लादेश में जो अल्पसंख्यक समाज और उनकी प्रार्थना स्थलों पर हमले हो रहे हैं हम उसका जाहिर निषेध करते हैं और भारत सरकार से ये अपील करते हैं कि भारत सरकार ने जल्द से जल्द दखल, दखल दखल दे ये हल्लों को रुकाना चाहिए और बांग्लादेश में जो भी अल्पसंख्यक समाज के लोग भारत में आना चाहते हैं उन्हें यहाँ ला के सुरक्षा देनी चाहिए जय हिंद जय भारत मजहब नहीं सिखाता आपस में बैर रखना हिंदी है हम वतन है हिंदुस्तान हमारा अब दो रोज़ पहले दो रोज़ बाद में ही पंद्रह अगस्त आ रही है स्वतंत्र दिन की मुबारकबाद देते हुए ये एकात्मता का एक फारुक शेख साहब ने और तमाम बिरादरान ने मुस्लिम ने ये एक बहुत अच्छा निवेदन दिया है कि एक हमारे करीब देश बा, बांग्लादेश में एक हिंदू भाई लोगों के ऊपर या अल्पसंख्यक वहाँ के अल्पसंख्यक भाइयों के ऊपर कुछ अत्याचार हमला हो रहा है जिस जिस तरह से भारत में भी कुछ जातिवाद लोग रहते हैं उस तरह से हर जगह ये अनासर पसंद लोग रहते हैं जो यानी पसंद रहते हैं ऐसे शरपसंद लोगों ने वहाँ पर भी तकलीफ देने का काम शुरू किया है जिस तरह से यहाँ पर भी होता है कुछ मरतबा हजारों मरतबा यहाँ भी ऐसा हो चुका है तो मैं मैं तमाम हिफाजत भी कर रहे हूँ कई लोग ऐसे भी मौजूद हैं वहाँ पर जो मंदिर में रात रात तीन दिन बैठ कर मंदिरों की हिफाजत कर रहे मुस्लिम भाई तो एकता के साथ हमारे को हिंदुस्तान में ये बताना है कि हम सब लोग आपके साथ हैं और जो भी आपके ऊपर जुल्म हो रहा है तो हम सरकार से विनती करते हैं कि इस तरह से जुल्म को रोका जाए और वो भी हमारे भाई है उन पर रहम किया जाए